बिल्कुल ढीला और ढीला। एक और। रिलैक्स। नीचे रखिए। रिलैक्स, बिल्कुल ढीला छोड़ना है गर्दन। सांस भरिए, छोड़िए, खिंचाए पूरा। यहाँ से पूरा खिंचा है, कमर को जहाँ दर्द रहता है वहाँ से पूरा खिंचा है। खींच के जी सर। लेटाइए, लेटाइए। ढीला गंदा। एक और। बिल्कुल ढीला। ऐसे गिराइए। हाँ, इस तरफ भी ढीला। ढीला। सांस भरना, छोड़ दो। बिल्कुल ढीला और ढीला और ढीला और ढीला। एक हल्का सा ढीला छोड़िए। बस। कोने बिल्कुल ढीला। हाँ, इसको बिल्कुल पीछे की तरफ करो और ताकत से।